नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना फार्मासिस्ट चैनल में स्वागत करता हूं। मेरा नाम नवीन सक्सेना है और मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम एफरवेसेंट टैबलेट के बारे में। म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट को सिप्ला द्वारा इंडिया में बनाया जाता है। ये 10 एफरवेसेंट टैबलेट की फॉर्म में आती है और इसका प्राइस है 266 रुपीज फॉर 10 टैबलेट। म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट एक म्यूकोलिटिक टैबलेट है। म्यूकोलिटिक टैबलेट का मतलब होता है ऐसी मेडिसिन जो कफ को पतला करती है और उसको छाती से बाहर निकालने में मदद करती है। इसलिए म्यूसिनेक 600 मिलीग्राम टैबलेट का उपयोग चेस्ट कंजेशन में, जहां पर कफ की अधिकता की वजह से चेस्ट कंजेशन होता है और पेशेंट को सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है, रेस्पिरेटरी कंडीशन में बहुत सारा कफ जम जाता है रेस्पिरेटरी में और पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत आती है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस में, एम्फाइसीमा में, सिस्टिक फाइब्रोसिस में, ब्रोंकोस्टेसिस में। ऐसी कंडीशन में म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। जनरली डॉक्टर म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। आप म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट को खाने से पहले या खाने के बाद कभी भी ले सकते हैं, लेकिन इंडिविजुअल पेशेंट में म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट की डोज वेरी कर सकती है। यहां पर एक स्पेशल मेथड दिया गया है जिसके द्वारा आपको म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट का सेवन करना है। ये हर स्टेप पे आपको दिख जाएगा। यहां पर इसको दिया गया है कि किस तरह से आपको म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट का सेवन करना है। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक गिलास पानी लेना है और म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम की टैबलेट को उस गिलास में डाल देना है। अभी आपको वेट करना है जब तक टैबलेट डिसॉल्व ना हो जाए। आपको तकरीबन 1 से लेके 1.5 मिनट तक वेट करना पड़ेगा और जब पानी पूरा क्लियर हो जाए, टैबलेट पूरी डिसॉल्व हो जाए, तब आपको इसको चम्मच से मिलाना है और पानी को तुरंत पी जाना है। इस तरह से आपको म्यूसिनेक का उपयोग करना है। म्यूसिनेक टैबलेट, जिसमें मैंने आपको बताया, एक म्यूकोलिटिक टैबलेट है जिसमें एसिटाइल सिस्टीन 600 मिलीग्राम होता है। ये एसिटाइल सिस्टीन एक म्यूकोलिटिक एजेंट है जो कफ को पतला करता है और जो गाढ़ा म्यूकस होता है उसको पतला करके, उसका ब्रेकडाउन करके उसको छाती से बाहर निकालने में मदद करता है। क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जब कफ या बलगम फ्लैम बहुत गाढ़ा होता है और मोटा होता है तो उसको छाती से निकालने में काफी दिक्कत होती है, लेकिन वो कफ जब पतला हो जाता है तो ये काफी आसान हो जाता है कि उसको बाहर निकालना। इसके लिए म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट के द्वारा जो थिक म्यूकस कफ को पतला किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट एक शुगर फ्री टैबलेट है, तो ये डायबिटिक पेशेंट को भी आसानी से दी जा सकती है। वैसे तो म्यूसिनेक टैबलेट काफी सेफ मेडिसिन है, फिर भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखे गए हैं, जैसे कि सर में दर्द होना, चक्कर आना, उल्टी होना या उल्टी सा फील होना, पेट में दर्द होना, डायरिया हो जाना, कभी कभी फीवर हो जाता है, या अगर आप एसिटाइल सिस्टीन से एलर्जिक हैं तो आपको कुछ एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकती है। अदरवाइज म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट काफी सेफ मेडिसिन है। म्यूसिनेक्स 600 मिलीग्राम टैबलेट को प्रेगनेंसी में और लैक्टेशन में सावधानी के साथ डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेना चाहिए और बच्चों में इसके सेवन की सलाह नहीं दी गई है। अगर आप एसिटाइल सिस्टीन से एलर्जिक हैं तो भी आपको डॉक्टर को बता देना चाहिए और आपको डॉक्टर म्यूसिनेक टैबलेट प्रिस्क्राइब नहीं करेगा। आपको म्यूसिनेक टैबलेट के यूज के दौरान काफी सारा पानी पीना चाहिए और लिक्विड डाइट लेनी चाहिए और हो सकता है तो आपको अल्कोहल लेना अवॉइड करना चाहिए। जब आप शुरुआत में म्यूसिनेक 600 मिलीग्राम टैबलेट लेंगे तो इनिशियली आपको काफी सारा कफ निकलता दिखाई देगा, लेकिन आपको उससे घबराना नहीं है और धीरे धीरे आपका सारा कफ
रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से बाहर निकल जाएगा और आपको सांस लेने में काफी आसानी होगी। अगर आप और कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो भी आपको डॉक्टर को बता देना चाहिए, क्योंकि कभी कभी कुछ मेडिसिन में इंटरेक्शन होता है और इस वजह से अगर आप और मेडिसिन ले रहे हैं तो प्लीज डॉक्टर को बता दीजिए। आपको कोई कफ सप्रेसेंट म्यूसिनिक 600 मिलीग्राम टैबलेट के यूज के दौरान नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उसका एक्शन म्यूसिनिक टैबलेट के अगेंस्ट होगा। जहां पर म्यूसिनिक टैबलेट कफ को पतला कर रही है और उसको बाहर निकालने में हेल्प कर रही है, और अगर आपको कफ सप्रेसेंट साथ में लेंगे तो वो उल्टा कफ को सप्रेस करेगा, इसलिए म्यूसिनिक टैबलेट अपना काम नहीं कर पाएगी। इसके लिए आपको कोई भी कफ सप्रेसेंट म्यूसिनिक 600 मिलीग्राम टैबलेट के यूज के दौरान नहीं लेना चाहिए। म्यूसिनिक 600 मिलीग्राम टैबलेट को पैरासिटामोल की ओवरडोजिंग में भी इस्तेमाल किया जाता है और तब इसका उपयोग इंट्रावेनस किया जाता है। तो मैं आशा करता हूं आपको म्यूसिनिक 600 मिलीग्राम एफरवेसेंट टैबलेट के बारे में ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल आपका अपना फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।